हाय फ्रेंड्स, मैं आज हर्ष अग्रवाल। मैं आप लोग को आज ये बताऊंगा कि कोई भी प्ले स्टोर में पेड गेम पेड करके जो डाउनलोड कर सकते हैं उसे आप कैसे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा, उसका नाम है एसी मार्केट। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये प्ले स्टोर पे अवेलेबल नहीं है। इस पे आप जाइए। जैसे कि कोई गेम लॉस्ट जर्नी, वो प्ले स्टोर पे पेड है। लॉस्ट जर्नी देखिए, यहाँ इंस्टॉल है, फ्री है एकदम। आपको प्ले स्टोर में मैं दिखाता हूँ। ₹10 का है ये। आपको कोई भी गेम, कोई भी ऐप आपको यहाँ पर फ्री मिलेगा। कोई भी ऐप, कोई भी गेम। और अगर आप चाहते हैं कोई भी गेम जो बहुत फेमस है वो हैक किया हुआ चाहिए, इसमें वो भी मिलेगा। जैसे कैंडी क्रश सोडा। देखिए, यहाँ आप लोग तो जानते होंगे मोड का मतलब हैक होता है। यहाँ मोड, मेगा मोड, आपको इसमें हर एक चीज फुल मिलेगा, फुल लाइफ मिलेगा, फुल लेवल तक मिलेगा। ये ऐप बहुत अच्छा है। आप कोई भी गेम, कोई भी ऐप इससे फ्री में और हैक किए हुए डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि पिक्सार्ट में बहुत सारा रहता है कि वो पैसा लग के फॉन्ट को लाना पड़ता है। इसमें आप डाउनलोड करिए तो फ्री में आपको सारा फॉन्ट खुला हुआ मिलेगा। बस इसको डाउनलोड करना पड़ता है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओके फ्रेंड्स, मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ। बाय।